हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपके मोबाइल में यूट्यूब पर वीडियो चल रहा है लेकिन ऑडियो आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर कैसे ठीक करेंगे। तो दोस्तों इसके बारे में मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर होता क्या है, जैसे ही आपका फ़ोन यहाँ पर पुराना होते जाता है, तब जो है आपको यहाँ पर कई सारे प्रॉब्लम्स अपने फ़ोन पर देखने को मिलती है। तो ऐसा ही एक प्रॉब्लम ये आ रहा है कि यूट्यूब पर वीडियो जो है वो चल रहा है, बट आवाज़ जो है नहीं आता है। तो इसको जो है ठीक करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा कि आपको यहाँ पर सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको यूट्यूब लिख के सर्च करना है। और यहाँ से दोस्तों आपको यूट्यूब को जो है अपडेट कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया है तो आप लोग यहाँ पर आके उसको जो है अपने मोबाइल में अपडेट कर लीजिए। यूट्यूब एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आता है, वैसे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि आपने अभी जो है लेटेस्ट वर्ज़न का जो है अपडेट किया है। मगर अगर आपको जो है फिर भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर जो है यूट्यूब को जो है लॉन्ग प्रेस करना है। यूट्यूब को लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको ऐप इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप ऐप इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करिएगा और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर फ़ोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग यहाँ पर फ़ोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। ओके, तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर फ़ोर्स स्टॉप करेंगे, तो आपके फ़ोन में ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर आप लोग जो है स्टोरेज एंड कैचे पे जाके आप लोग इसका जो डेटा है वो आप लोग क्लियर कैचे भी कर सकते हैं। ओके, तो ये ऐसा करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।